अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल OSC ऑटोज़। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो मेरा टॉपिक है 2016 मॉडल गाड़ी के हवाले से है, जो रेस नहीं ले रही, स्टार्टिंग में भी बहुत मसला कर रही है, लेकिन इसका क्या फ़ॉल्ट है वो भी मैं निकालूंगा और आप दोस्तों तक शेयर करूँगा कि न्यू मैकेनिक जो होते हैं ऐसे फ़ॉल्ट आने से परेशान हो जाते हैं कि कभी हेड खोल देते हैं तो कभी जो है वॉल खोल कर चेक करते हैं, लेकिन इसी का जो फ़ॉल्ट है वो बहुत ही अजीब फ़ॉल्ट है। तो आज आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं, तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। काइंडली मेरी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पे न्यू व्यूअर आए हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। पहले मैं स्टार्ट करूँगा, स्टार्ट करके आपको इसका साउंड भी सुनाऊँगा और स्टार्टिंग का मसला भी सुनाऊँगा। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करके आपको इसका आवाज़ भी चेक करा देता हूँ। तो आपको इसका आवाज़ भी मैंने सुनाया है, आपने देखा कैसे इसका जो आवाज़ है वो भी बिल्कुल ही ख़राब है और मिसिंग भी कर रहा है और रेस भी नहीं ले रहा। तो इसकी क्या वजह बनती है आवाज़ ख़राब होने की और ना रेस ना लेने की, क्या वजह बनती है, ये मैं मैग्नेट खोलूँगा, स्टेप बाय स्टेप आपको बताता रहूँगा। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखते रहें। काफ़ी मैकेनिक जो होते हैं हमारे न्यू मैकेनिक, वो इस चीज़ से परेशान हो जाते हैं कि इसमें क्या मसला आ गया है, लेकिन मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैंने इसकी टाइमक चेक जो है वो चेक करनी है। टाइमक आउट है तो हम खोलकर इसकी टाइमक चेन सेट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने पिस्टन जो है इसका टॉप पे कर दिया है और ये इसकी टाइमक चेन आप चेक कर सकते हैं कितनी ज़्यादा आउट है। इसके जो 3 से 4 दंदे जो हैं इसके टाइमक के आउट हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। तो जब टाइमक आउट होती है तो उस टाइम क्या होता है कि एक नंबर तो गाड़ी स्टार्टिंग भी मसला करती है और साउंड भी इसका सही नहीं होता और इसके जो वॉल हैं वो टेढ़े होने का भी ख़तरा होता है। लेकिन ये टाइमक चेन जो है वो आउट क्यों हो जाती है और इसका क्या सबब बनता है कि टाइमक चेन जो है वो आउट हो जाती है चलते चलते। तो ये मैं खोल कर आपको इसकी डिटेल के साथ बताऊंगा कि इसमें क्या मसला होता है जो टाइमक चेन आउट हो जाती है। तो इसलिए जो गाड़ी है वो आवाज़ भी सही नहीं करती और जो है मिसिंग भी कर, पेट्रोल भी ज़्यादा खर्च करती है और टाइमक आउट होने से गर्माश भी गाड़ी करती है, इसके अंदर खौफ नहीं होता। टाइमक आउट होने से इसके वाल भी टेढ़े हो सकते हैं, लेकिन इसका क्या सबब बनता है जब टाइमक चेन जो है टाइमक आउट हो जाती है गाड़ी की चलते चलते, तो इसी का क्या रीज़न होता है, ये सारी डिटेल आपको देने वाला हूँ। तो ये सबसे पहले मैंने टाइमक चेन निकाली है, तो इसका रोलर रबर जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है, लेकिन बड़ा रोलर रबर जो होता है वो इसमें निकला ही नहीं है। तो आपको साथ साथ ये भी दिखा रहा हूँ, टाइमक चेन जब ख़त्म होती है तो उसको क्या होता है कि सख्त स्प्रिंग दे दिया जाता है, उसकी वजह से जो है इसके रोलर रबर वो ख़त्म हो जाते हैं, टूट जाते हैं, जिसकी वजह से इसकी टाइमक चेन जो है वो ढीली हो जाती है। जब ढीली हो जाती है तो उस टाइम इसकी टाइमक आउट हो जाती है। तो ये आप देख सकते हैं मेरे पास ट्रेडिशनल रॉड है, ये पुरानी है, इसके अंदर जो गोली लगी होती है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई थी। तो इसी वजह से जो है ये गाड़ी बार बार जो है टाइमक चेन का आवाज़ दिखा रही थी और टाइमक चेन बार बार इसी वजह से आउट हो जाती है। जब हम टाइमक चेन चेंज करते हैं उस टाइम इस ट्रेडिशनल रॉड को नहीं चेक करते, जिसकी वजह से जब कुछ टाइम चलने के बाद जब ये ट्रेडिशनल रॉड प्रेशर नहीं बनाती, इसको जो है ताकत टाइमक चेन को नहीं देती, तो उस टाइम जो है इसकी टाइमक आउट हो जाती है। तो मैं ने जो है टाइमक चेन के साथ साथ जो है ट्रेडिशनल रॉड भी चेंज करूंगा, क्योंकि ट्रेडिशनल रॉड की जो गोली है वो बिल्कुल ही लीक कर रही है, प्रेशर नहीं बना रही। तो इस वजह से टाइमक चेन जो है वो बार बार ढीली हो जाती है। जब ढीली होती है तो आपको पता है टाइमक आउट हो जाती है। टाइमक आउट होने से यही मसले सामने आते हैं कि एक स्टार्टिंग में भी मसला करती है, रेस भी नहीं लेती, गरमाइश भी करती है और पेट्रोल भी ज़्यादा खर्च करती है और साउंड भी सही नहीं रहता। तो जब भी आप इसकी टाइमक चेन चेंज करें, जब भी टाइमक चेन चेंज करें तो इसकी ट्रेडिशनल रॉड जो है वो आपने लाजमी चेक कर लेनी है। अगर ट्रेडिशनल रॉड का मसला रह गया तो दोबारा इसकी टाइमक चेन भी ख़त्म हो जाएगी और रोलर रबड़ भी ख़त्म हो जाएंगे। जब टाइमक हल्की सी भी आवाज़ दिखाए तो आपने ट्रेडिशनल रॉड जो होती है वो खोल कर ही लाजमी चेक कर लेनी है।
और जो न्यू मैकेनिक हमारे होते हैं वो क्या करते हैं, जब टैमक चेन हल्का सा आवाज़ करती है उस टाइम क्या करते हैं, इसको टैमक राड को जो है स्प्रिंग वो हार्ड दे देते हैं, नरम नहीं देते। हार्ड स्प्रिंग देने की वजह से जो है टैमक चेन के रोल रबड़ भी ख़त्म हो जाते हैं, तो इसी वजह से वो टैमक आउट हो जाती है। तो आपने ये एहतियात करना है, जब भी टैमक चेन चेंज करें तो उस टाइम आपने इसी की जो अटैचमेंट रॉड है वो भी चेंज कर दिया करें, और साथ टैमक चेन जो है वो भी चेंज कर दिया करें, और स्प्रिंग जो होते हैं वो भी नरम दे दिया करें। जो अटैचमेंट रॉड के होते हैं सख्त आपने स्प्रिंग कभी भी नहीं देने। जो न्यू मैकेनिक होते हैं जब टैमक चेन हल्का सा आवाज़ करती है उस टाइम क्या करते हैं, इसको ब्रेक रॉड का जो स्प्रिंग होता है वो हार्ड दे देते हैं, जिसकी वजह से जो है काफ़ी मसले मोटरसाइकिल में आ जाते हैं। तो आपने इन चीज़ों से एहतियात करना है। आपने जस्ट इसी का जेन्युइन सामान जो होता है वो डाला करें। अटैचमेंट रॉड के साथ साथ स्प्रिंग जो है वो आपने नरम ही डालना है, ताकि इसकी टैमक चेन में मसला ना आए और इसके रोल रबड़ पर दबा ना पड़े, तो ये वर्क भी करता रहे। अभी मैंने टैमक चेन जो है इसके अंदर न्यू डाली है, और अभी मैं इसकी कोयल प्लेट लगा रहा हूँ। कोयल प्लेट लगाने के बाद फिर आपको स्टार्ट करके इसका साउंड भी चेक कराऊँगा, और देखते हैं हमने ये सेटिंग की है तो ये बिल्कुल ही सही हो जाएगी, और आपको स्टार्ट करके भी इसका आवाज़ चेक कराएंगे। और पेट्रोल पे भी काफ़ी असर पड़ता है जब टैमक चेन आउट हो जाती है, टैमक आउट हो जाती है मोटरसाइकिल की। तो आपने ये चीज़ें जो भी मैंने बताई है ये लाजमी आपने ख्याल करना है, और ये चीज़ें आपने लाजमी चेंज कर देनी है। आपने एक एक चीज़ चेक करके ही फिट करनी है, ताकि दोबारा आपको खोलने की परेशानी ना हो। तो इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि काफ़ी मैकेनिक जो होते हैं वो हमारे परेशान हो जाते हैं। अभी मैंने ये फ़िट कर दी है, अभी स्टार्ट करके आपको इसका साउंड भी चेक करा देता हूँ। ये मैंने फ़िट कर दी है, टैमक चेन कंप्लीट तरीके से इसकी सफाई वगैरह कर दी है, इसके रबड़ भी मैंने चेंज कर दिए हैं। बिल्कुल मैंने कंप्लीट काम करके आपको दिखाया। अभी स्टार्ट करके आपको इसका साउंड भी चेक करा देता हूँ कि आप इसका साउंड चेक करें। तो आपने इसका साउंड भी सुना, इसका जो मसला था वो टैमक आउट होने की वजह से ये मसला कर रही थी। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसी वीडियो के साथ वैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त, मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट